मैं हमारे पूज्य प्रोफेसर के एन मिश्र जी से निवेदन करता हूँ कि वे इस सत्र की अध्यक्षता के लिए अध्यक्ष पद को अलंकृत करें, आगे आए। और साथ ही मैं आज के सभी वक्ताओं को, हमारे प्रोफेसर उज्जवल कुमार जी, प्रोफेसर बनारसी लाल जी और प्रोफेसर एस के दास, आप तीनों से भी निवेदन है कि मंच पर स्थान ग्रहण करें। अब मैं अध्यक्ष जी के सुपुर्द करता हूं कि वो सत्र को चलाएं, कार्यवाही आगे बढ़ाएं। बंधु, प्रसन्नता की बात है मेरे लिए कि आज हमारे शिष्य और सहयोगीगण इतने सक्षम हैं कि इतने बड़े बड़े दायित्वों को संभालने में पूर्ण दक्ष हो गए हैं। और हमारे सहयोगी ने, डॉक्टर प्रमथ इंजन जी ने तो गुरु के ऊपर गुरुतर भार सौंप दिया है। ये और भी कठिनाई की बात है क्योंकि संचालन करना एक बहुत कठिन कार्य होता है बूढ़े आदमी के लिए। संचालन और वृद्ध वार्धक्य समझ लीजिए सब परस्पर विरोधी हैं। मेरे लिए ये विशेष अवसर है, बड़ी प्रसन्नता हो रही है कि भारतवर्ष में सर्वप्रथम जहाँ पर पाली की नियत कक्षाएं प्रारंभ हुई उपाधि की, उस कलकत्ता विश्वविद्यालय के जहाँ के प्रथम छात्र प्रोफेसर सतीश चंद्र विद्याभूषण थे पाली के, उन्हीं की परंपरा का निर्वाह करते हुए कोलकाता से हमारे तरुण बंधु चिरंजीव उज्जवल कुमार जी उपस्थित हैं। और मैं उन्हीं से निवेदन करता हूं कि अपना विषय समय के भीतर पूरा करें। वैसे तो बुद्ध ने तूष्णीम भाव की बात की थी पूर्ण ज्ञान होने पर, लेकिन हम लोग वो पूर्ण ज्ञान नहीं प्राप्त कर पाए हैं, इसलिए कुछ न कुछ तो बोलना है। हाँ भाई उज्जवल जी। जी, आदरणीय अध्यक्ष महोदय जी, आपने जिस तरह से मेरा परिचय कलकत्ते से दिया, एक अपने आप में एक रोमांच उत्पन्न हुआ। और जिस एक लिगेसी की बात की आपने पाली अध्ययन को लेकर और कलकत्ते से जोड़कर उसे, उस रोमांच में जो है एक भार भी महसूस हो रहा है कि मैं उस लेगेसी को आगे बढ़ा पाऊंगा कि नहीं। सो मैं आपका बहुत आभारी हूँ। आई एम ऑल्सो वेरी ग्रेटफुल टू द ऑर्गेनाइजर एंड द एरोडाइट स्कॉलर, यू ऑल आर हेयर टू लिसन मी आफ्टर दिस पोस्ट लंच सेशन। रियली इट्स रियली वेरी डिफिकल्ट टू कम हेयर आफ्टर दिस गुड फूड एंड एवरीथिंग। During last one and half day, we are just talking about the Nirvana, especially Sansara and Nirvana, and mostly we are talking about the supramundane aspects of Buddhism. I am, as you are seeing with my appearance, that a lay person, and in capacity of mind also, I am a very lay man. So I am just talking about the Sansara, and the ideas of Sansara. From the Theravada point of view, better to call it from the Pali point of view. As you know that when you look the Pali text, early Buddhist text, you will find very less amount of Buddha's discourses pertaining to the layman literature. If you go through carefully, hardly less than 1% suttas were dedicated to layperson directly. And this was continuing till
10th to 11th century AD, common era, if you look carefully, you will not find out a literature developed, especially for the layman who are seeking pleasure in samsara, and or you can say that who are connected with the samsara, who wants to live in the samsara. But this was not the case if you look the other Indian literature, especially the Sanskrit literature. There you can find the literature pertaining to the moksha, pertaining to samsara, etc., etc. So the need was fulfilled regarding this worldly literature in Myanmar. The text was written in Pali, and the text was totally developed on the basis of Sanskrit Niti literature, or better you can say Brahminical Niti literature. So the entire corpus of Pali Niti literature is a form of translation and transformation of ideas too. So the present work which I am going to present in front of you is the book I edited and published in Devanagari script with Hindi translation. And during last several years, I am working on such type of idea. Before that, I would like to speak a few words. Just I would like to quote Daniel Boucher, who said about the transmission and translation of Buddhist idea. I quote, "The history of transmission of Buddhism," and I inserted here one line, "and development of Buddhist text has also in many ways been the history of its translation. Regardless of which language the Buddha himself spoke, a source of ongoing scholarly debate, he certainly did not preach in any of the languages in which he purported saying are preserved. Although not frequently brought to the fore, our corpus of Indian Buddhist text, be they Pali, Gandhari, or Sanskrit, is a corpus of translation." So from the Daniel point of view, what we have, the text may be in Pali or the other text, is a form of translation. Though we know, especially in this particular university, that the Tibetan text is available as in the form of translation. Theravadins claim that the Pali is the original one, or supposed to be the language of the Buddha, but still we are not sure that the Pali was used by the Buddha himself or not, or what sort of language he used at that time. But anyhow, the Pali, after, it seems to me that after 10th or 11th century AD, Pali was supposed to be the sacred language of Theravada. It was developed as a sacred language of Theravada. And this whole idea of secrecy developed around 10th, 11th century AD. So now come to the particular my topic, that is the Niti literature. As I said that mostly the Niti literature developed on the basis of Brahminical Niti literature. And right now we have this 8 or 10 Niti literature in Pali, like Dhamma Niti, Lok Niti, Mahara Niti, Raj Niti. Other one is the Chanakya Niti, but I added their prefix on Pali to give the differences, to show the differences between the Sanskrit Chanakya Niti and Pali Chanakya Niti. Kavidappan Niti, Niti Manjari, and Sutanta Niti. Out of these texts, I have just published already this Lok Niti and Pali Chanakya Niti with Devanagari, with Hindi translation too. So now coming to the, due to the time, you know, to maintain the time, coming to the process directly. And here the first topic which I am going to discuss is the method of adaptation, that is transition of the content. If the Sanskrit Subhasitas, that are the sources of Pali Niti literature, are analyzed on the basis of their content, they can be divided into three types. The first type, number one, is include Subhasitas on a subject matter that is absolutely non-sectarian and secular. In the second type, there are Subhasitas which appear to be insufficiently Buddhist. And the third type consists of Subhasitas that express Brahmanic ideas that are contrary to the Buddhist thought. Before going to the deep, I just mentioned some few things about the Lok Niti, that this text was compiled in around 14th century AD in Myanmar by a minister, Chaturanga Bala, for the lay people, especially for the kings. So the gathas from non-sectarian and secular Subhasitas, I'm just going to quote here.
There are two kinds of opinions among the Pali Nitikaras regarding the non-sectarian and secular Subhasitas. Here the Sanskrit Subhasitas have been incorporated in Pali without making changes in their content. For example, we can see the following gathas with their parallel Sanskrit sources. The Pali Lokniti number 18 number gatha is like this. Mata vairi pita satru yen bala na sikhita sabha majhe na sobhanti hans majhe bakayatha. Very simple, you may understand the translation here, but I am just giving you the translation. A mother is a foe, a father is an enemy, wherefore? Because their offspring are uneducated in their youth. The children are not signing in the midst of the assembly of, such as among the swans, like crow, or etc., etc. And this is just taken from the Sanskrit one, like mata satru pita vairi yen balo na patita na sobate sabha madhye hans madhye bakoyatha. Similar, you will see another verse like Roop Yoban Sampanna Bisal Kula Sambhava Bijjahina Na Sobhanti Nigandha Iva Kinsuka. They who are full of youth and beauty and have a noble lilies, being of little knowledge, do not sign like the Kinsuka flower without fragrance. Same, this verse is also translated from the Sanskrit one, like Roop Yovan Sampanna Visala kula sambhava vidyahina na sovante nirgandha iva kinsuka. I am just skipping someone and giving you some interesting verses. Like this one, good example of change we can see in this Lokniti gatha. Bahavo yath nettaro sabbe pandit manina sabbe mahattam ichhanti tesam kambam minasati. Where leaders are many, all consider themselves intelligent, and everybody desires importance, their works comes to nothing. And the Sanskrit one, bahavo yatra netara sarve pandit manina sarve mahattam ichhanti tad brindam avasidati. Where there are many leaders, where everybody believes himself to be intelligent, where everybody desires importance, that group perishes. So the first three lines of the verses are found in the Sanskrit verse, and the Pali composer has made a remarkable change in the fourth line, as you see. As a result of the reason mentioned in the first line, three lines, such a group of community of people are said to be destroyed, whereas in Pali version, it is said that the actions of such a group are wasted as a result of the same reason. Though this change could not be called the result of the impact of Buddhist thought, it does underline the different viewpoint of the writer to replace the group of people with their actions. I am quoting the other gathas which appear to be insufficiently Buddhist. In the second type, the Pali writers, by making changes according to their Buddhist thought, have tried to set the secular gathas with the color of Buddhism. For example, in Pali, the verse is Alsasa kuto sippam, asipasya kuto dhanam, adhanasya kuto mittam, amitasya kuto sukham, asukhasya kuto punyam, apunyasya kuto nibbanam. How can there be skill for one who is indolent, wealth for one without skill, friendship for one without prosperity, happiness for the friendless, merit for the despondent, and Nibbana for the unmeritorious person? Undoubtedly, this gatha has been taken from the following Sanskrit Subhasitas, like Alsasya kuto silpam, asilpasya kuto dhanam, adhanasya kuto mitram, amitrasya kuto sukham. So, by adding two extra lines at the end of this popular Sanskrit Subhasitas in Pali verse, the series of causes from the Subhasita lit on to the Buddhist principle and to give this verse an unequivocally Buddhist character. So here the Pali author just tried to make this verse as a Buddhist, they just changed this secular verse as a Buddhist verse.
We can see another example of change in the following Pali Niti Gatha, which is also based on the Sanskrit Subhasitas, like Sukhopi Chandantaru Na Jahati Gandham, Nago Gato Ranmukhe Na Jahati Leelam, Yanta Gato Madhurasam Na Jahati Uchhu, Dukhopi Pandit Jano Na Jahati Dhanam. The sandal tree does not lose its fragrance even when it has become dry. An elephant does not lose its playfulness even in battlefield. Sugar cane being brought under a pressing machine does not lose its sweet juice. A wise man even under affliction does not abandon dhamma. And the Sanskrit one is Chinno api chandantaru na jahati gandham, Briddho api varanpati na jahati leelam, Yantra apito madhurattam na jahati chakhu, Chino api tejjati sila gunam kula kuliniya. So the Pali Gatha cannot be called an exact transformation of the Sanskrit verse, even though there is a similarity of the meter. Different words are used in each of the first three lines, and the expression in the fourth line of Sanskrit verse is changed to suit Buddhist thought. So here we can see the transmission of Buddhist verses, Sanskrit verses into Buddhist ideology, and where the author has tried their best to put it into the Buddhist fragrance. In Gatha 73 of the Lokaniti, we find a very good example of imitation of Sanskrit source in Pali. So please bear if you heard with this Gatha, but this is not my idea. Pali one is like this. Ghare dutto cha musiko, vane dutto cha banaro, sakune cha dutto kako, nare dutto cha brahmano. A mouse is bad one in house. In the forest, the monkey, among birds, the crow, and among men, a brahmana. So the following Sanskrit verse, I just pointed out as a possible source of the Pali Gatha, like very popular in our Banarasi culture, also too, still now. Naranam napito dhurta, pakchinam cheva vayasa, Chatuspadam Srigalastu, Dhurta Strinam Chamalani. Among humans, the barber is cunning. Among birds, the crow. Among the four-footed, the wolf. And among women, the gardener's wife. Malini is cunning, supposed to be. Hum log aaj bhi jab nauwe ke dukaan pe jaate hain, when we went to visit barber shop, you will find all type of news there, you know. Aapke ghar mein kya bana hai, sab usko pata hota hai. So here the barber is mentioning in our Brahminical ideology. Here I have given the note, I just reading better to the note. The change in the words does not indicate the influence of Buddhist thought, but it does clearly indicates who Buddhist had an unfavorable view. In the Sanskrit verse, the most cunning among animals and humans are mentioned. But in the Pali version, the first line mentions the most problematic in a particular place and then mentions the most problematic in particular group in the latter half. The last line of the Pali version picks Brahmins as the bad ones, whereas the Sanskrit verse says that barber is the most cunning among men. The barbers are looked down upon even in modern Indian society, which is still divided by the caste system. The writer of the following Gatha, who is not directly connected with the Indian framework, has replaced the word barber with Brahmin, following the age-old Sraman-Brahman conflict. So we know that in Burma there was no Brahminism, but why they have just written such type of thing about the Brahmin? This is the simply, you know, the conflict between the Buddhist-Brahmin conflict, ongoing conflict. So, you know, the stopping sound is already given to me. So better I route to the conclusion. I'm just giving. So what I'm saying in conclusion that the process of translating literature from one language to another is not just a process of linguistic change. It is also a cultural change. By a linguistic and stylistic study of this kind, some light can be thrown on the process of linguistics and cultural change, and we can gain knowledge about the principles and linguistic techniques adapted by the Pali scholars.
In this case, the Lok Niti is the best example where the author or compiler of the text has chosen many Sanskrit verses representing Brahmanic notions and translated it into Pali for a Buddhist audience. As we have seen through the above discussion, in some cases the author has incorporated Sanskrit verses that are secular in nature without any change. I'm not going to read out here a whole conclusion, but I want to say you something about the early Buddhist literature and Pali is that I find many Pali texts, like for example the Udana, Pali, very popular Pali text, is complete available in Sanskrit. We don't know who has taken from whom, but it seems that the Pali version is the later version, and the Sanskrit one is the earliest one. Similarly, I am just working and editing some text where I am finding that the author has just transmitted many ideas from the original Sanskrit one, and the original was not Pali. So when we see the canonical literature, we have to be careful about the sacredness and original thing, that what was the original one. So thank you. Thank you for listening to me. Please. ये बहुत ही रोचक विषय रहा जो आपने प्रस्तुत किया. बहुत से समानांतर श्लोक ऐसे हैं जो स्मृतियों में और सुभाषित संग्रहों में उपलब्ध हैं. चत्तारो तस्य वर्धन्ते आयुर्विद्या यशो बलम आदि आदि मनुस्मृति से है. तो आपने बहुत विचारोत्तेजक अपना भाव प्रस्तुत किया, धन्यवाद. और आप जानते हैं कि काशी विद्या की खान रही है, बौद्ध जगत में इसे वाराणसी के नाम से, विशेष करके बौद्ध साहित्य में, पाली साहित्य में वाराणसीयम करके खूब आया है उपयोग. तो काशी का प्रयोग न करके वाराणसी का बौद्ध रूप पर्वतों तक सुरक्षित रहा है, और वहीं के विद्वानों ने, मेधावी माता पिता ने अपने एक पुत्र का नाम बनारसी लाल रखा. और हम एक विभाग के हैं, हमारे वरिष्ठ सहयोगी हैं, और दुर्लभ बौद्ध ग्रंथ शोध विभाग के वरिष्ठ एसोसिएट प्रोफेसर हैं. तो इतना ही नहीं है, मैं तो कहता हूँ कि उस दुर्लभ के भी अत्यंत दुर्लभ और मजबूत स्तंभ हैं. और स्तंभ ही नहीं, धी पत्रिका के तो विशेष स्तंभकार भी हैं. ऐसी स्थिति में मैं उन्हीं से निवेदन करूंगा, क्योंकि मैंने स्क्रिप्ट्स को, जैसे किताबों को पढ़ते पढ़ते कोई कहता है कि किताबी कीड़ा हो गए हैं, उसी तरह से मैंने स्क्रिप्ट्स के पन्ने उलटते उलटते दिन रात घर छूट गया, परिवार छूट गया, और आकर के काशी में, बनारस में रम गए हैं. ऐसी स्थिति में इनसे अब हम और क्या कहें, यही कहें भाई जो आपका कष्ट है, जो आपका समाधान है, जो आपके विषय हैं, उन्हीं पर प्रसाद डाल दो. प्रस्तुति के बाद प्रश्न प्रश्न हाँ करेंगे, इकट्ठे करेंगे जैसा समय होगा. ये प्रश्न और प्रसंग के हिसाब से बाद में जब समय हो जाएगा सब पर लोग कर सकते हैं, अभी करने से फिर दूसरे को समय कम मिलेगा. नमो तस्स भगवतो अर्हतो सम्मा संबुद्धस्. नमो तस्स भगवतो अर्हतो सम्मा संबुद्धस्. नमो तस्स भगवतो अर्हतो सम्मा संबुद्धस्.
त्रिदिवसीय इस संगोष्ठी के आज के इस सत्र के सम्माननीय अध्यक्ष हमारे आदरणीय गुरुजी प्रोफेसर केन मिश्रा जी, मंच पर उपस्थित दोनों मेरे अग्रज सहयोगी विद्वत वर्ग, विभिन्न क्षेत्रों से आए हुए इस संगोष्ठी में सम्मिलित होने के लिए विद्वत वर्ग आए हैं उन और भिक्षु संघ यहाँ के छात्रों और अध्यापकों, मुझे भी इस संगोष्ठी में एक शोध पत्र प्रस्तुत करने के लिए कहा गया था, क्योंकि जैसे कि गुरुजी ने भूमिका बांधा कि हम तो संस्कृत मैन्युस्क्रिप्टों पर ही काम करते हैं, तो उन्होंने मुझे विषय भी दिया कि बहुत संस्कृत पांडुलिपियाँ, तो मैं यहाँ पर पाली पांडुलिपियों की बात नहीं कर रहा हूँ, केवल संस्कृत पांडुलिपियों को लेकर के आप लोगों के समक्ष कुछ बातें प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। आप लोग सब जानते हैं कि हमारा देश विविध धर्मों का देश है, यहाँ पर विभिन्न प्रकार के धर्म एक साथ सह अस्तित्व में आए हैं, और कुछ धर्म तो ऐसे हैं कि जो यहाँ के मूल यहाँ का यहीं से प्रादुर्भूत हुए हैं, जिनका उत्स यहीं है, और कुछ धर्म जो बाहर से भी आए हैं तो यहाँ पर वो इतने रच बस गए हैं कि वो हमारे भारतीय संस्कृति के अंग बन गए हैं। उसमें जो मूलभूत से भारत में ही जिनका प्रादुर्भाव हुआ उसमें बौद्ध धर्म भी एक है। बौद्ध धर्म आप सबको ज्ञात है कि गौतम बुद्ध ने इसका प्रवर्तन किया था, और उनका उपदेश मूलतः पाली भाषा आज हम कहते हैं, या उस समय की जो लोक भाषा थी मागधी थे या अपभ्रंश में जो भी है जिसे आजकल हम पाली कहते हैं, तो उसमें पूरा भगवान बुद्ध के उपदेश भजन त्रिपिटक के रूप में सुरक्षित है। महायानी परंपरा में हम जानते हैं कि भगवान बुद्ध ने केवल पाली में ही नहीं, उन्होंने जैसे कि इस संगोष्ठी के प्रारंभ में जो की नोट एड्रेस प्रोफेसर वांगचू जी ने प्रस्तुत किया था, उसका अगर आप लोग की नोट के पेज 11-12 में देखेंगे तो वहाँ पर भी जो भाषा के संबंध में उन्होंने जो स्पष्टीकरण दिया कि भगवान बुद्ध तो भाषा अर्थ पर नहीं, व्यंजन पर नहीं, अर्थ पर जोर देते थे, और किसी को भी अपनी भाषा में वो व्याख्या करते थे या उपदेश देते थे और सामने वाला वो अपनी अपनी भाषाओं में समझ लेते थे। तो इसी प्रकार ये तो एक क्या कहना चाहिए मान्यता है, परंतु ये भी है कि संस्कृत भाषा में भी भगवान बुद्ध का उपदेश हुआ है, और बहुत सारे शास्त्र उपदेश सूत्र रचे हैं, उसमें भी आपका त्रिपिटक पूरा है। त्रिपिटक अब संस्कृत त्रिपिटक और पाली त्रिपिटक यहाँ पर भेद करने का आवश्यकता है। उसके पश्चात करीब प्रथम शताब्दी से लेकर ही बहुत संस्कृत ग्रंथों की रचना हुई है। सूत्रों की रचना के साथ साथ आचार्यों ने प्रथम शताब्दी से लेकर के करीब 11वीं-12वीं शताब्दी तक संस्कृत में टीकाएं लिखी हैं, स्वतंत्र शास्त्रों की रचना की है, तो वो बहुत बड़ा विशाल संग्रह है। इसको आज हम अगर जानना चाहें तो इसका एक प्रतिबिंब हम लोग चीनी अनुवाद और तिब्बती अनुवाद में देख सकते हैं, क्योंकि चीनी और तिब्बती जितने भी अनुवाद हुए हैं प्रायः 80-90% जो है, 90-95% जो है संस्कृत से ही वो चीनी और तिब्बती में अनुवादित हुए हैं। तो ये हम लोगों को तिब्बती अनुवाद से देखने से ज्ञात होता है कि संस्कृत में कितने ज़्यादा संस्कृत शास्त्रों की रचना उस समय हुई थी। सौभाग्यवश आज पाली का त्रिपिटक तो अपने मूल रूप में उपलब्ध है, इसके जो परंपरा साउथ एशिया जैसे श्रीलंका, म्यांमार, थाईलैंड इत्यादि देशों में संरक्षित था, परंतु भारत में महायान बौद्ध धर्म के विलुप्त होने के साथ ही यहाँ पर बौद्ध संस्कृत पांडुलिपियाँ भी प्रायः समाप्त हो गई। बहुत थोड़े से भारतवर्ष में आज मिले हैं, 19वीं-20वीं शताब्दी में भारत में कहीं कहीं मिले हैं, विशेषकर जैनों के भंडागार में जो जैन ग्रंथों के साथ इक्का दुक्का बौद्ध ग्रंथ मिल गए हैं, इसके अतिरिक्त भारत में कोई संस्कृत ग्रंथ आज तक उपलब्ध नहीं हुआ था, और कुछ दो चार और भी इधर उधर मिले हैं, तो मैं इसका बहुत विस्तार नहीं करूँगा, परंतु आप सब जानते हैं कि 19वीं शताब्दी के प्रारंभ में बौद्धों का
पुनः यहाँ पूरे विश्व में अध्ययन अध्यापन शुरू हुआ था। उससे पूर्व करीब 13वीं या 12वीं शताब्दी से 19वीं शताब्दी के प्रारंभ तक या 18वीं शताब्दी के लास्ट तक बौद्धों का नाम लेने वाला भी कोई नहीं था। जब यूरोपीय विद्वान लोग भारत में आए, विशेषकर एक नृतत्व विज्ञानी है वो बुकनन जी, तो उन्होंने सबसे पहले महाबोधि मंदिर का दर्शन करने के लिए आए और उसके संबंध में बहुत सारे विस्तृत विवरण दिया है। और उसके बाद हम लोगों को कृतज्ञ होना चाहिए जो ब्रिटिश आर्कोलॉजिस्ट हैं, विदेशी यूरोपियन, विशेषकर कनिंगम, मार्शल इत्यादि। तो इन्होंने क्या किया कि उत्खनन से पूरे भारत में जो जो भी बौद्ध स्थल थे उनका उत्खनन किया, तो हमको आज दिखाई देता है कि कितने ही मठ, मंदिर, स्तूप, अजंता के इतने पहाड़ में छिपे हुए कितना दिव्य मूर्तियाँ, ये सब हमारे सामने आ गए। परंतु अब एक प्रश्न होता है कि जब भारत में इतना ज़्यादा आज मिल रहे हैं, चाहे खंडर के रूप में चाहे जैसे भी हो, परंतु संस्कृत शास्त्रों का कोई ग्रंथ, पांडुलिपि भारत में आज तक नहीं मिला। अब इसका एक उदाहरण लोग कहते हैं कि बख्तियार खिलजी ने नालंदा के ज्ञानगंज जो लाइब्रेरी था उसको आग लगा दिया था और तमाम पुस्तकें जलकर समाप्त हो गई। परंतु ये कहना कितना सार्थक होगा विचारणीय है, क्योंकि केवल नालंदा ही नहीं, विक्रमशिला, औदंतपुरी, बल्लभे इत्यादि बहुत सारे विश्वविद्यालय भी थे, तो कहीं ना कहीं तो बहुत शास्त्रों का संग्रह होना चाहिए था, थोड़ा बहुत तो होना ही चाहिए था, परंतु वो सब एकदम विलुप्त हो गए। कैसे हुए, किन कारणों से हुए, ये एक विचारणीय प्रश्न है। अब मैं यहाँ पर बौद्ध संस्कृत पांडुलिपियों का जो मुख्य स्रोत है, आज हम लोगों के पास जो बौद्ध संस्कृत पांडुलिपियाँ मिले हुए हैं उसके मुख्य चार क्षेत्र हैं जिस पर मैं बात करूँगा। तो पहला तो है गिलगित क्षेत्र जो पाकिस्तान में है, और दूसरा है मध्य एशिया का पूरा क्षेत्र, तीसरा है नेपाल, और चौथा है तिब्बत। जो भारत के पश्चिम, जो विशेषकर कश्मीर, पंजाब, गांधार, अफगानिस्तान, इस इलाके में बुद्धिज़्म भगवान बुद्ध के कासम काल में ही करीब करीब विकसित हो चुका था, परंतु ईसा से पूर्व प्रथम शताब्दी में यहाँ पर प्रचार होना, उसके व्यापक प्रमाण मिलते हैं। तो इस प्रकार से देखते हैं कि जो पाकिस्तान का गिलगित वाला क्षेत्र है, वहाँ पर एक बहुत बड़ा संग्रह लोगों को मिला जिसको हम लोग गिलगित मैन्युस्क्रिप्ट के नाम से जानते हैं, और जिसका उद्धार प्रोफेसर नलिनाक्ष दत्त और उनके सहयोगियों ने कलकत्ता, श्रीनगर इत्यादि से बहुत सारे वॉल्यूम्स में उन ग्रंथों को छापकर प्रकाशित किया था। जब 1947 में भारत स्वतंत्र हुआ, तब पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने जो गिलगित क्षेत्र में मैन्युस्क्रिप्ट मिले थे बंटवारे के बाद, तो कुछ मैन्युस्क्रिप्टों को उनको हाथ में लगा, तो उसको भारत के राष्ट्रीय संग्रहालय, जो नेशनल लाइब्रेरी कहलाता है, आर्काइव्स कहलाता है, वहाँ दिल्ली में संग्रहित करके रख दिया था, और जिसे बाद में प्रोफेसर लोकेश चंद्र जी ने कई वॉल्यूम्स में शतपिटक सीरीज़ में उसका फोटो फैसिमाइल प्रकाशित किया है। और अभी ही उन्होंने पुनः फिर से सदगुरु पब्लिकेशन दिल्ली का है, तो उन्होंने 3 वॉल्यूम में पूरे काफ़ी ग्रंथों का फिर फोटो छापा है, थोड़ा सा फोटो और भी स्पष्ट रूप में आया है क्योंकि टेक्नोलॉजी का प्रभाव भी है। उसी प्रकार कुछ गिलगित मैन्युस्क्रिप्ट के अभी भी बहुत सारे अंश पाकिस्तान में होने की सूचना है, अभी तक उसका कोई ऐसा निश्चित सूची पत्र ऐसा नहीं है, परंतु जो अध्ययन करने वाले हैं वो कहते हैं कि आपके पाकिस्तान में बहुत सारे ग्रंथ पड़े हुए हैं, और उसमें से कुछ विदेशी लोगों ने अध्ययन के लिए लिए भी हैं, और कुछ ग्रंथ भारत के जो सिंधिया लाइब्रेरी उज्जैन में है वहाँ पर भी पहुँचे हैं। तो वहाँ का जो ग्रंथ पहुँचे है उसको डॉक्टर डेट्स ने प्रकाशित किया था। अभी जितने भी गिलगित मैन्युस्क्रिप्ट के हैं, तो उसको एक जापान की संस्था है
नेशनल आर्काइव्स दिल्ली के साथ जापान की एक संस्था है, इंटरनेशनल रिसर्च इंस्टीट्यूट फॉर एडवांस बुद्धोलॉजी, सोका यूनिवर्सिटी, टोक्यो जापान, तो उसके सहयोग से ये नेशनल आर्काइव दोनों मिल करके आज का जो डिजिटाइज करके जो जितने भी मैनुस्क्रिप्ट हैं उसको फैसिमाइल फोटो संपादन प्रकाशित कर रहे हैं। उसके करीब 3-4 वॉल्यूम्स छप चुके हैं और बाकी छपने के क्रम में है। बहुत ही अच्छा वो है, वो यानी कि फोटो बहुत स्पष्ट है। दूसरा है क्षेत्र मध्य एशिया। मध्य एशिया में विशेषकर हमारे यहाँ यारकंद, कश्गर, कूचा, खोतान, तुरफान इत्यादि, ये पूरा एक क्षेत्र आते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व से ही जो भारतीय लोग सिल्क रूट से यात्रा करते थे, तो उनके माध्यम से गए हुए या उनके साथ साथ जो धर्म प्रचारक गए हैं उनके साथ ग्रंथ भी पहुँचे हैं। तो इस प्रकार बहुत सारे ग्रंथ 18वीं शताब्दी या 19वीं शताब्दी कहना चाहिए, 19वीं शताब्दी के लास्ट में 1890 ईस्वी में कर्नल बाबर नाम के एक कर्नल को मिला था, तो उन्होंने इसको एशियाटिक सोसाइटी कलकत्ता से बाद में 1893 ईस्वी में प्रकाशित किए, तो हनले द मैनुस्क्रिप्ट फ्रॉम सेंट्रल एशिया के नाम से, तो इसका पूरा विवरण वगैरह बाद में छापा है। तो तब पता चला कि पूरा जो आपका ये मध्य एशिया का खंड है उसमें बहुत सारे मैनुस्क्रिप्ट्स पड़े हुए हैं, टूटे हुए हैं, कई स्थिति में अस्त व्यस्त पड़े हुए हैं। तो बाकी विद्वानों को भी, विश्व के लोगों को भी इसको ध्यान आया और अनेक लोग उनकी खोज में सेंट्रल एशिया की तरफ जाने लगे और अनेक लोगों ने कई संग्रह वहाँ से प्राप्त किए। केवल ग्रंथ ही नहीं, पोथी ही नहीं, अनेक प्रकार के आर्टिफैक्ट्स, कलाकृतियाँ भी लिए हैं। तो उसमें एक फ्रांस के विद्वान हैं दुत्रेनिल, फिर है फ्रांस के दूसरे विद्वान है पोलियो, ये 1906-1907 के आसपास में इन्होंने वहाँ पर बहुत सारा अभियान चलाया और बहुत सारे ग्रंथों को खोज करके उन्होंने इंडिया ऑफिस लाइब्रेरी या ब्रिटिश म्यूजियम लंदन में संग्रहित करके रख दिया था। उसके बाद बहुत सारे लोग और भी गए, स्वीडन के विद्वान भी एक गए थे, उन्होंने भी बहुत सारे संग्रह किया और उनको स्टॉकहोम में उन्होंने उसको संपूर्ण सामग्री को रखा हुआ है। सेंट्रल एशिया एंड टिबेट नाम का एक ग्रंथ है, उसमें पूरा इसका विवरण दिया गया है। फिर जापान के भी एक दल वहाँ पर गया है जिसके नेतृत्व भिक्षु के ओटानी और ताचिवाना थे, तो उन्होंने बहुत सारे तो नहीं मिला उनको, कुछ संस्कृत ग्रंथ मिले तो उनको उन्होंने रियोक्यो यूनिवर्सिटी और उसमें लाइब्रेरी में उन्होंने उसको जमा करके रख दिया है, तो आज वो वहाँ पर उपलब्ध होते हैं। उसके बाद जैसे जैसे लोगों में ये पता चला कि सेंट्रल एशिया में बहुत बड़े संग्रह में ग्रंथ मिल रहे हैं, तो सोवियत रूस या रूस तो वहाँ से बहुत सारे दल खोजने के लिए भेजे गए, करीब करीब 15-16 दल कई लंबे काल अवधि में वहाँ से भेजे गए हैं और पूरे उनका रिपोर्ट जो है, जो सामग्री उपलब्ध है वो इस समय लेनिनग्राड में जो सेंट पीटर्सबर्ग है आजकल, तो वहाँ पे रखा हुआ है। बहुत सारे वो टूटे हुए हैं, केवल टुकड़े टुकड़े हैं, पत्र वो डिसाइफर नहीं हो पाते हैं, परंतु ये है कि बहुत बहुत मूल्यवान है, जो कहीं पर जो पूर्ण मिल जाते हैं उसको मिला करके उसको संपादन लोग कर रहे हैं और वो प्रकाश में आ रहे हैं। केवल वो संस्कृत में ही नहीं है, उसमें कोई तिब्बती भी है, जैसे तुरफान से मिला है, सोगडियन में है, उइगुरी में है, खोटनीज में है, अपनी अपनी भाषाओं में बहुत संस्कृत ग्रंथ हैं उसमें। अब इसके पश्चात तीसरा बहुत बड़े संग्रह जो नेपाल में मिलता है, आप सबको पता है कि नेपाल एक भारत का पड़ोसी के साथ साथ एक बौद्ध देश है। यहाँ पर परंपरागत रूप से बौद्ध लोग रहते हैं, आज भी रहते हैं, तो उन्होंने परंपरा से इसका संग्रह किया है और जो भारत के साथ तिब्बत का जो संबंध था उसका एक महत्वपूर्ण पड़ाव नेपाल होता था, तो उस रास्ते से जाते हुए बहुत सारे ग्रंथ नेपाल में संग्रहित हो गए हैं। और उसके बाद भारत में जब 12वीं-13वीं शताब्दी में जो यहाँ का समाप्त हुआ बौद्ध धर्म का,
जितने भी विश्वविद्यालय वगैरह तक विक्रम तक्षशिला, तो उस समय बहुत सारे लोग यहाँ से पलायन करके भिक्षु लोग नेपाल के और पहाड़ियों के तलहटी में भाग गए थे। तो वो अपने साथ बहुत सारे ग्रंथ शायद ले गए होंगे, वो सब इस समय नेपाल के संग्रहालयों में सुरक्षित पड़े हुए हैं और बहुत सारे उन सब का संग्रह का माइक्रोफिल्म सूचियाँ प्रकाशित हो रहे हैं। यहाँ मैं कुछ लाइब्रेरीज़ का विवरण दूंगा। नंबर एक तो केसर लाइब्रेरी है, वो वहाँ के शमशेर राजा जो राणा जो थे उनका लाइब्रेरी है, वो बहुत बड़ा संग्रहालय है। तो वहाँ पर बहुत सारे मैन्युस्क्रिप्ट, संस्कृत मैन्युस्क्रिप्ट, बहुत संस्कृत मैन्युस्क्रिप्ट पड़े हुए हैं। उसकी विस्तृत सूची तो अभी प्रकाशित नहीं है, परंतु ये ने केंद्र प्रकार इन लोगों ने उसका अपनी अपने उद्देश्य से सूचियाँ बना करके व्यवहार में ला रहे हैं। दूसरा है राष्ट्रीय अभिलेखालय काठमांडू। अभिलेख काठमांडू अभी नया रूप में स्थापित, भारत ने ही नेपाल को सहायता दे करके एक आर्काइव की स्थापना की संग्रहालय की। उस संग्रहालय में नेपाल में जितने भी बड़े बड़े पुस्तकालयों में पड़े हुए थे, जितने भी मैन्युस्क्रिप्ट थे, उन सब का संग्रह नेशनल आर्काइव्स में आजकल उपलब्ध है। इसकी बहुत सारे सूचियां प्रकाशित हो चुकी हैं कई वॉल्यूम्स में। फिर एक बहुत बड़े पुस्तकालय वीर पुस्तकालय, जिसका सूची पंडित हरप्रसाद शास्त्री जी ने किया था, तो उसकी सूची आज उपलब्ध है। और उसके अतिरिक्त एक और है राष्ट्रीय पुस्तकालय, परंतु आज दोनों इन संग्रहालयों के मैन्युस्क्रिप्ट सब है नेशनल आर्काइव्स में जमा कर गया। ये दोनों पुस्तकालय आज है नहीं, इनके सब संग्रह जो राष्ट्रीय अभिलेखालय में उपस्थित है। और उसके बाद बहुत बड़े संग्रह व्यक्तिगत बिहारों और व्यक्तिगत संग्रहों में है। बिहारों में भी बहुत बड़े ग्रंथ हैं, परंतु उनका कोई लेखा जोखा लोगों पास नहीं है। फिर एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट जर्मन सरकार ने शुरू किया था, नेपाल जर्मन रिसर्च प्रोजेक्ट। उसके अंतर्गत जितने भी लाइब्रेरीज में उपलब्ध सामग्री है और व्यक्तिगत संग्रह और महाबिहारों में, वहाँ के बिहारों में, उन सब का माइक्रोफिल्म बना के आज वो सुरक्षित है। नेपाल का एक रिसर्च सेंटर स्थापित है, उसमें वो सब पड़े हुए हैं। फिर इस 19वीं शताब्दी या 20वीं शताब्दी के ना 1970-80 के आसपास नेपाली लोगों ने, कुछ विद्वत जन थोड़ा सा सचेत हुए, तो उन्होंने अपने पास क्या क्या है, अपने लोगों के पास महत्वपूर्ण प्राचीन ग्रंथ, उन सब का संग्रह उन्होंने करके एक आशा सपू कुटी नाम का एक ग्रंथालय बना के रखा है। उसमें भी हज़ारों मैन्युस्क्रिप्ट संग्रह हैं, परंतु बहुत सारे उसमें नवीन संकलन हैं। नेपाली पांडुलिपियों का संचार जो हुआ है नेपाल से, आज विश्व में जहाँ जहाँ भी बहुत संस्कृत पांडुलिपियाँ हैं वो अधिकतर नेपाल से गए हैं। भारत ब्रिटिश एक राजनयिक थे ब्रायन हॉकटन हॉक्सन, तो उन्होंने, वो नेपाल में थे उस समय, महाराजा वहाँ के राणा ने बहुत सारे पांडुलिपियों को उपेक्षित कर रखा था, करीब नष्ट प्राय था। तो उन्होंने उस चीज़ को देखा, तो उन्होंने समझा उसके मूल्य को, और उन्होंने रॉयल एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ लंदन, इंडिया ऑफिस लाइब्रेरी, बॉडलैंड लाइब्रेरी, ऑक्सफोर्ड लाइब्रेरी, सोसाइटी एशियाटिक पेरिस, इसको कई सौ ग्रंथ के बंडल्स में संग्रह। तो आज जितने भी विदेश में जो संग्रह है वो नेपाल से ही अधिकतर गए हुए हैं। उसके पश्चात चौथा मैं संग्रह की बात कर रहा हूँ, तिब्बत का। तिब्बत में आप सबको पता है कि तिब्बत में जितने भी अनुवाद हुए हैं भारतीय शास्त्र, तो साथ वहाँ से लोग यहाँ पर अध्ययन करने ले आते थे, तो साथ में बहुत सारे पांडुलिपियाँ अपने साथ ले जाते थे। तो उसका एक बहुत बड़ा संग्रह वहाँ पर है, वहाँ पंडित राहुल शंकरत्यान ने सबसे पहले उसका उद्घाटन किया था। जब विश्व को पता चला कि यहाँ बहुत बड़े संग्रह है ग्रंथों का, तब आश्चर्यचकित हो गया था। महापंडित राहुल शंकरत्यान ने ये संस्कृत पाम लीफ मैन्युस्क्रिप्ट करके जर्नल ऑफ बिहार एंड ओडिशा रिसर्च सोसाइटी के कई भाग उसमें इसका पूरा विवरण छापा है। तो उस उनके अनुसार उसमें करीब करीब 363 ग्रंथ उपलब्ध थे। राहुल जी ने अपने सीमित संसाधनों के चलते बहुत सारे ग्रंथ का फोटो कॉपीज या फिल्म बना करके भारत ले आए थे। उनको ये KP जायसवाल रिसर्च इंस्टीट्यूट और पटना म्यूजियम है, बस समाप्त कर रहा हूँ मैं, पटना में संग्रहित करके रखा है। उसमें केवल शीर्षक के हिसाब से तो उसमें 80 ग्रंथ हैं, परंतु खोजने पर हमको 80 से भी अधिक मिलते हैं। उसमें जो दर्शन के ग्रंथ हैं वो प्रायः छप चुके हैं,
और कुछ जिन मैनुस्क्रिप्ट को पढ़ा नहीं गया, जिनके छोटे अक्षर हैं या तंत्र के हैं, अज्ञात विषय हैं, उन सबको अभी प्रकाशित नहीं हुआ है, वो सब प्रकाशन के प्रतीक्षा में है। और संक्षेप में ये कह सकता हूँ कि जो तिब्बत में जो पांडुलिपियाँ पढ़ी हुई हैं, वो उसकी स्थिति बहुत स्पष्ट नहीं थी। बहुत सारे ये सब सूचना आए थे जब चीन ने उसको बहुत सारे पैकिंग ले गए थे, परंतु बाद में ये भी सूचना आई कि पेकिंग से वापस लासा पहुंच गए हैं। अभी तक उसकी विस्तृत सूची, ऐसा आधिकारिक सूची किसी के पास उपलब्ध नहीं है। विदेशी कई अध्येता हैं, जर्मनी के हैं, जापान के हैं, वो वहाँ जाते हैं तो ग्रंथों को ले आते हैं, परंतु भारतीय लोगों को अभी तक वो हाथ में नहीं आया है। इसमें विचार करना चाहिए। और संक्षेप में ये है कि जो भारत में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल में संस्कृत ग्रंथ हैं, जो कि हरप्रसाद शास्त्री और राजेंद्र लाल मित्रा ने संग्रहित किया था। एशियाटिक सोसाइटी बॉम्बे ब्रांच में भी कुछ ग्रंथ पड़े हुए हैं। ओरिएंटल इंस्टीट्यूट बड़ौदा के संग्रहालय में है, राजकीय संग्रहालय पटना। ये भारत के संग्रहालयों में बहुत संस्कृत पांडुलिपियाँ हैं। फिर इंग्लैंड में है, इंग्लैंड में जैसे मैंने पहले बताया कि रॉयल एशियाटिक सोसाइटी लंदन, इंडिया ऑफिस लाइब्रेरी, द बॉर्डन लाइब्रेरी कैम्ब्रिज इत्यादि में इंग्लैंड में है। जापान में टोक्यो के यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी में है, बुद्धिस्ट लाइब्रेरी नगोया में है, द लाइब्रेरी ऑफ रियोक्यो यूनिवर्सिटी में है। फिर फ्रांस में नेशनल बिब्लियोथेक पेरिस में है, और रूस में द रशियन एकेडमी ऑफ साइंसेज ऑफ पीटर्सबर्ग में बहुत सारे संग्रह है। इन सबकी सूचियों का बिस्तर मैं अपने इस लेख में दिया है, पूरे फुट नोट्स में कहाँ कहाँ है, किस किस ने काम किया है, आप इसको देख के समझ सकते हैं। समय के अभाव है, इसलिए मैं यहीं पर समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। आपको जितनी ज़्यादा हस्तलिखित पोथियों का विवरण उपलब्ध है और उनकी उपलब्धता कैसे कहाँ कहाँ से है बहुत अच्छी तरह से ज्ञात है, इसका मैं अनुभव कर रहा हूँ साथ में काम करके। दूसरी मेरी एक धारणा यह है कि तिब्बत में, चाहे वो ल्हासा में ले गए हों, चाहे पेकिंग में ही पड़ा हुआ हो, सब सबसे बड़ा कोष आगार तो तिब्बत ही रहा है। एक ऐसे विद्वान तिब्बत के हो गए हैं जिनको अकेले सारे विद्वान मंडल में किसी भारतीय पंडित ने पंडित की उपाधि दी थी, और वो थे महामहिम शाक्या पंडित। शाक्या भूमि के थे इसलिए उनका नाम शाक्या पंडित ही कह गया। वैसे वो कुंगा गलछन आनंदध्वज संस्कृत में कहें तो नाम रहा। और पंच महा अन्य संप्रदायों ने तो दर्शन पक्ष को खूब लिया, लेकिन उन्होंने पंच महाविद्याओं पर खूब प्रकाश डाला, खूब लिखा, खूब कहा, प्रचार किया। और तो और है, उनके खेंजुग में और उनके गांगेमा में दो ग्रंथ हैं, उनको मैंने काम करते समय कभी देखा। ऐसे ऐसे ग्रंथों के नाम हैं जो आज भी भारत के किसी भी प्रकाशित कैटलॉग में नहीं मिलते हैं संस्कृत के। तो इसका मतलब है कि उनके समय तक ऐसी सारी सामग्री पहुंच गई थी, इतना अधिक पहुंच गया था कि जितना भारत में एक साथ सूचीबद्ध नहीं हो सका था। आज भी हमें एक आध विद्वानों से कभी चर्चा करते समय पता लगा कि तिब्बत में कुछ ऐसे मठ अभी भी किसी कारण से बचे हुए हैं जहाँ अपार संस्कृत मैनुस्क्रिप्ट विद्यमान हैं, दुर्लभ हैं, जो कभी कभी लोगों के हाथ लग जाया करते हैं। मुझे अच्छी तरह से ज्ञात है प्रोफेसर के सच्चिदानंद मूर्ति जो यहाँ के अध्यक्ष थे, प्रोफेसर गोविंद चंद पांडे अद्भुत बौद्ध विद्याविद, इन दोनों को हम लोगों के श्रद्धे और तत्कालीन प्राचार्य प्रोफेसर समलोंग रिनपोछे ने
बीजिंग भेजा था कि ये लोग नाम और काम दोनों से बहुत बड़े विद्वान हैं, ये बीजिंग जाएंगे तो किसी न किसी तरीके से वहाँ क्या है इसका कुछ पता लग जाएगा। उन दिनों हम सब यहाँ कम ही लोग थे जो साथ बैठकर कुछ विचार किया करते थे, तो पता लगा कि ले गए लोग वहाँ, स्वागत खूब किया और लाइब्रेरी में ले गए, सब कुछ ताला बंद, सील्ड मोहर से पैक, और बाहर से ऐसे ऐसे से दिखा दिया कि देखिए ये किताबें हैं, छूने नहीं दिया। लेकिन प्रोफेसर लिंडनर डेनमार्क के और प्रोफेसर स्टाइन केलनर वियना के, प्रोफेसर भिक्खु पासाजिका ये जर्मनी के, ये और एक और यहीं के थे, हॉलैंड के ही थे, प्रोफेसर अभी नाम याद आ जाएगा तो बाद में बता देंगे, इन लोगों ने वहाँ जो संभावित ग्रंथ थे करीब 100-150 ग्रंथों की सूची बना रखी थी जो मुझे देखने को मिल गई थी। और प्रोफेसर हान, उनकी पत्नी और ये सब विद्वान लोग मिल करके उन्होंने ओस्लो में बैठ करके 6-6 महीना ग्रंथों के कुछ कुछ अंशों को लेकर के काम भी किया था, उनकी सूची भी प्रकाशित हो रही है। तो ये तो ग्रंथों की दशा है। आज भी तिब्बत में कहीं न कहीं किसी न किसी कोने पर ऐसा जरूर पड़ा हुआ है जो नष्ट नहीं है और भारत में उपलब्ध नहीं है, इसलिए हम फिर उस देव भूमि को जहाँ पर देव भाषा 7वीं शताब्दी में पहुँची, वैसे तो तिब्बत है त्रिविष्टप हम लोगों का स्वर्ग ही है, तो वहाँ पर देव भाषा का होना और देव भाषा के ग्रंथों का रहना स्वाभाविक है। हम प्रणाम करते हैं उस भूमि को जहाँ आज भी वो छोटे छोटे पन्ने संभाल कर रखे जा रहे हैं और पूजे जा रहे हैं। धन्यवाद। अब मैं आपको एक आश्चर्य की बात दूसरी बताऊं कि अब जो मैं जिस विद्वान को प्रस्तुत करने जा रहा हूं वो उस तरह से है कि जब प्रोफेसर गोविंद चंद पांडे जी कम उम्र के थे, इलाहाबाद में पढ़ रहे थे, तो वहाँ संस्कृत विभाग के पंडित जी थे क्षेत्रीय चंद चट्टोपाध्याय जी, वो जब देखते थे तो लोगों से कहते थे देखिए ये है तो बालक है तो विद्यार्थी, लेकिन जब मैं इसको देखता हूँ तो मन ही मन प्रणाम कर लेता हूँ। ऐसे ही कवि कुलगुरु रविंद्र ने जब विश्व भारती में विभिन्न विद्याओं का समावेश कराया, वही एक मौका था जहाँ पर उपाधि के लिए सर्वप्रथम तिब्बती का अध्ययन अध्यापन होने लगा, और वहीं पर अयंगर और पंडित बिजशेखर शास्त्री और शांति भिक्षु शास्त्री जैसे महारथियों ने चीनी तिब्बती आदि भाषाओं से रेस्टोरेशन का कार्य प्रारंभ कराया था। यद्यपि वैद्य ने बहुत पहले लावेलीपुसी के साथ में कुछ किया था, और राहुल जी ने भी शुरू में जब तिब्बत से ग्रंथ नहीं ला पाए थे तो प्रमाण वार्तिक आदि का पुनरुद्धार करके काशी विद्यापीठ से छपवाने का प्रयास भी किया था। आज यह क्या सुखद संयोग है कि उसी शांति निकेतन में उसी भूमि में उपजा, वंग देश में उपजा और काशी में बनकर कल्पवृक्ष बना हमारा संजीव कुमार भोट भारतीय भाषा विभाग का अध्यक्ष है,
और इस संस्था से उन्होंने अपनी पूरी शिक्षा की। सर्वथा प्रथम श्रेणी ही में आए, टॉप ही किया, और इस अभी कम ही छोटी सी उम्र में ही इतने ग्रंथों की और विशाल काय ग्रंथों की रचना कर ली है कि देख करके दिल गदगद हो जाता है। वाह संजीव वाह। मैं उन्हें संजीव कुमार को कहूँगा कि वो अपना विचार रखे। ये अनुवाद बहुत महत्वपूर्ण कार्य है और बहुत कठिन कार्य है। जहाँ कुछ नहीं था वहाँ पर ये चश्मा लगा करके देखने के लिए हमारा काम करता है। चलो बेटा। नमस्कार चिरो दिले, गुड आफ्टरनून। Honorable Chairperson of today's post-lunch session of this three-day national seminar, respected dignitaries on the dais and of the dais, students and ladies and gentlemen. First of all, I'd like to express my gratitude to this esteemed institution and the organizing committee for inviting me to attend this three-day national seminar and also to present a paper. As per their invitation letter, I was entrusted a task to present a paper on the topic, the issue concerning translation of the Sanskrit text. After receiving the invitation, I dared to change a little bit of the topic and finalized translation of the Sanskrit text's origin and significance. In fact, my paper is quite long, and if I try to read out the whole paper, it will take more than half an hour. I have briefed the entire paper into few pages and classified the entire paper into 9 parts: introduction, origin of Buddhist Sanskrit texts, classification of Buddhist Sanskrit texts, period of translating Buddhist Sanskrit texts, the code of translation, mode of translation, tradition of translation, methodology, need and scope. First, introduction. First of all, let me tell you that there is not a single dharma that the Buddha preached during his lifetime which is illogical, irrelevant, and reasonless. Whatever he taught during in the three wheels of doctrine has particular reason and significance. The only thing is that it totally depends upon the fortune and capability of the practitioners and listeners, how much they understand and how much they can apprehend. In this context, Aryadeva says in Chetushataka, there is nothing reasonless with the movement made by the Buddhas, even the breath proves as if perfect medicine for the sentient beings. So in Tibetan it says, Sanje namgi yoani jume gaya yominte ukyan sembyen namlani menle konari yandachung. So whether Buddha remained silent without giving answer of some particular questions, whether he blessed the teachings of a bodhisattva, whether he said the existence of phenomena, whether he said the non-existence of phenomena, everything there was reason behind it. So for this reason, I always personally salute this wonderful wonderful speaker.
According to both history and tradition, Siddhartha was born as a prince of Kapilavastu, despite having a royal life full of luxury, wealth, property, and every necessities. He gave up everything and chose the lifestyle of a mendicant. What does it show? According to me, it shows his great sacrifice. But for whom did he do it? Did he keep on sharing his experience, spreading the light of wisdom for 45 years that he gained at Bodh Gaya for his own benefit? Now, here a question may arise. In the context of his experience, which he shared, let us discuss one or two among them. Before the appearance of Tathagata Buddha, we find several names in history. We find several names of social reformers in history who introduced the path which was also accepted accordingly. But it was the Buddha who for the first time made a revolution by saying that all the wholesome and unwholesome actions which a man does being motivated by affliction is the root of samsara, the root of suffering. He very clearly mentions in Dhammapada, oneself is one's own master. Who else could be his master? By controlling oneself, one will attain rare mastery. Dangi dagi goyinte sheni sushi gundu jurus. It is clear from the above that Buddhism began with the life of its founder, Gautama, the Buddha, more than 2,560 years ago. About 100 years after his Mahaparinirvana in Kushinagar, his many senior monastic disciples such as Mahakashyapa, Upali, and so forth were very much concerned about the lessons, preaching of the Dharma, and the Vinaya rules of monks. It means differences among monks about the actual deeds of the Buddha and their interpretation. In order to settle the doctrinal and disciplinary disputes, as well as to correct and revise the contents of the sutra through recitation, three main assemblies were convened. Now, here you will find differences between Theravada and Mahayana. And particularly the students who try to appear in NET exam, particularly national eligibility test, they face a lot difficulty to answer of a question, how many councils were held and which where the third council was held. So there are two different answers. One is according to Mahayana and according to Theravada. So those students from the Mahayana background, particularly Tibetan Buddhist background, they give answer in different way. Those students from the Theravada background, they give answer in different way. Now the question setter, it totally depends upon the question setter. So we need to think upon this issue. Those three assemblies are known as the three councils. Descriptions of four councils are also found in many sources, but Tibetan sources mention three. In the three councils, Buddha's doctrine was collected, discussed,
and classified into authoritative canonical texts. Point number two, origin of Buddhist Sanskrit text. Buddhist Sanskrit texts refer to Buddhist works, Buddhist literature, composed either in classical Sanskrit or in a register that has been called Buddhist hybrid Sanskrit, or a mixture of the two. Several non-Mahayana schools appear to have kept their canon in Sanskrit, particularly Sarvastivada. The Mahayana sutras are specially found in Sanskrit, with a less classical register prevalent in Gatha portions. Apart from sutras, Buddhist tantras are also written in Sanskrit, sometimes interspersed with apabhrāṇṣa. So interspersed with apabhrāṇṣa refers to Charyapad, Doha, Charyagiti, this sort of works. And such work often containing notable irregularities in grammar and meter. However, it is a big question as to whether there has been a systematic and authentic history of Buddhist Sanskrit texts, Buddhist Sanskrit works, or Buddhist literature. Whatever the fact may be, it seems Buddhism has had a huge treasury of literature. The religion had early branched into several sects, and each of them had a sacred tongue of its own. Dr. Ujjal Kumar has already explained. So Buddhist Sanskrit texts, Buddhist texts were specifically available in Sanskrit and Pali, so I don't need to repeat it. Since I have limited time, I will have to finish within the given time. The translation of Buddhist Sanskrit texts that include many teachings of the Buddhas, commentaries, and other exegetical works of Indian Panditas was carried out in this in the department known as Translation Department, which was founded in Samya Mahavihara in Tibet. The collection of the translator works preserved in the form of Kanjur and Tenjur is the outcome of this department. Jagar Dajuling Sigorwa. In total, there are more than 5,000 titles in the Kanjur and Tenjur collections. The final redaction of the canon was done by the Buddhist historian Bhutan Rinchen Dup, and is in two sections, the Kanjur and Tenjur, consisting more than 333 volumes. It is mentioned in the text Madhya Vyutpatti. The Tibetan translation is extremely literal, maintaining the order of the word as it flows in original Sanskrit. That is, it is based on standardized Sanskrit Tibetan equivalences for Buddhist terms. Tadi sigorwa bhigi thigdundu dujeldan chedup niorwa the literal translation the majena jun kariorelamna jeladi pha gurdu gavla and a reverse translation jim du gavla and thigdundu ladreg nyingayor. However, in some cases, few adjustments are also needed to follow the Tibetan syntax, which is the demand of the languages. Thus, it is particularly useful for scholar. Number three, classification of Buddhist Sanskrit texts. As said above, the collection of these Buddhist texts is classified into two, Kanjur and Tenjur.
The total number of titles in Tibetan translation listed in the catalog according to Peking edition is Ganju 108 and Tenju 225. The contents of Ganju is divided into seven basic parts, while Tenju is classified into 13. At present, the entire collection of Buddhist texts is preserved in several editions, such as Derge, Chuni, Narthang, Peking, Sedi, Lhasa, etc. Besides, there is another collection of indigenous works ascribed to Tibetan scholars known in Tibetan as Sungbum. The present systematized Buddhist text consisting Buddha Vachana, commentarial works, and indigenous works are available in two forms, in original and in translations. And these are contained mainly in Pali, Sanskrit, Tibetan, and Chinese. Number four, period of translating Sanskrit Buddhist texts. The 7th century in which Songtsen Gampo ruled over Tibet was the dawn of Buddhism. But actually, Buddhism was introduced and strongly established in Tibet with the construction of Samye Monastery. That was done with the help of the Indian Pandita Shantarakshit and Acharya Padmasambhava during the reign of Tisung Devzin, King Tisung Devzin. The translation of this huge corpus of enormous texts were completed under two periods, early and later. Early dissemination of Buddha's doctrine and later dissemination of Buddha's doctrine, Tembangadarda Chidar. The former include the translation was carried before the King Langdharma's destruction of Buddhism, known as the early period. And the works carried out after the revival of Buddhism in Tibet, known as the era of new translation. Number 5, the code of translation. According to the Tibetan history, codification of translation was done in Tibet in course of time. Many opine that the codification was passed during the reign of Emperor T. Relbachin. However, Chumden Rigpa Reldi suggests about 3 codifications. The first one, according to him, was between Sambhuta to Emperor Tisung Devzin. The second one was passed after Tisung Devzin to T. Relvachen. And the third codification was passed during the time of Lhalama Ishewe and the great translator Rinchen Sangpo. The Tibetan king had laid a very strict rule for translation of Sanskrit Buddhist text into Tibetan. According to his decree, no one was allowed to translate according to his own wishes. No one was permitted to use a new equivalent word for Sanskrit unless the editorial board authorizes it. Means there was an editorial board, so any word which had to be accepted for using in translation, that was needed to be approved by the editorial board. No translator was allowed to use it according to his own wish, as we use nowadays. Means there was, while translating Sanskrit Buddhist text, two persons, one person was
a subject expert, another one was a language expert. So if the language expert wished to use a word, he had to discuss with the subject expert, and afterward it was needed to be approved by the editorial board. Moreover, I just skip and read out the last part of this paper, that is need and scope. So in this part regarding need and scope, there are three things: preservation, propagation, and profession. The first one, just think, had the Buddhism not been preserved in Tibetan language, how the Mahayana Buddhism would have propagated in the whole world after 1959. First thing, had the Mahayana Buddhism not preserved in Tibetan languages, a language by the Tibetan scholars duly translated with the help of Indian panditas, not preserved in Tibetan language, how Mahayana Buddhism would have propagated in the whole world nowadays? And regarding profession, this Central University, a Central Institute of Buddhist Studies, is the best example. A lot of people, and even the Western countries, and in Ladakh and Arunachal Pradesh, a lot of people are involved, a lot of people are associated with the work of translation, restoration, editing, and publication. So the whole credit particularly goes to the Tibetan translators who preserved the Mahayana Buddhism and gave the world a light to have the taste of Mahayana Buddhism through the help of the modern translators, restorers, and publishers. So with these few words, I'll stop my word here. Thank you. Chiranjeeva Sanjeeva, ये हम लोगों के लिए प्रसन्नता की बात है कि समय के भीतर तीन महत्वपूर्ण निबंध हमारे सामने प्रस्तुत किए गए। आप जानते हैं कि हमेशा समय का अभाव होता है, हर वक्ता अपने विचारों को अधिकतम रखना चाहता है और समय हर घड़ी डंडा लिए ढकेलता रहता है पीछे की ओर। मुझे इस प्रसंग में, मैंने पूरे सम्मेलन के प्रसंग में दो बातें कहनी हैं। पहली तो ये कि आजकल लोग बौद्ध धर्म दर्शन की प्रासंगिकता पर प्रश्न उठाते हैं कि ईसा से भी 500-600 साल पहले बुद्ध पैदा हुए, क्या उनके वचन आज भी प्रासंगिक हैं। इस विषय में मेरा सीधे सीधे दो शब्दों में ही उत्तर है कि जगत की, भव की और निर्वाण की, सत्य की, असत्य की जो भी व्याख्याएं शास्त्रों में की गई हैं अनेक रूपों में, उनके विषय में यह कहना है कि
जो दुख बुद्ध ने देखा वह जब तक संसार रहेगा तब तक उस दुख का अनुभव होगा, अतः उस दुख को दूर करने के लिए हर क्षण प्रयास करना ही है, मुक्ति के लिए निकलना ही है। यह चाहे बुद्ध कहें चाहे कोई भी कहे, बुद्ध ने जिस तरह से जगत को दुख में देखा, जिस तरह से उद्धार का उपाय बताया, वह उनके देखे हुए विश्व का था, उनके सामने आए हुए विश्व का था जिसमें हम लोग भी हैं, वैसे ही जन्म जरा मरण आदि से पीड़ित हैं, उसी तरह से अविद्या से ग्रस्त हैं, और जब तक इससे मुक्त नहीं हो जाते परिनिर्वाण नहीं हो सकता, बुद्ध नहीं हो सकते, बौद्ध नहीं हो सकते। इसलिए उसकी प्रासंगिकता, जब तक दुख है तब तक बुद्ध शासन प्रासंगिक है, यह कहना हुआ। दूसरी बात है कि मैं अपने कुलपति जी की प्रशंसा करता हूँ, इस समय उनके अनुपस्थिति में विशेष करके अच्छा लग रहा है कि उनकी दृष्टि विस्तृत है और वो चाहते हैं कि विज्ञान धर्म दर्शन ये सब मिल करके अपनी संगति प्रस्तुत करें। जो व्यावहारिक कठिनाइयाँ बुद्ध के समय में थीं वो आज नहीं हैं, बुद्ध ने भी संशोधन किए हैं, दर्शन में नहीं आचरण में पक्ष में जहाँ जरूरत पड़ी है वैसा इसको मोड़ा है। मैंने एक बार पढ़ा है पाली में ही कहीं कि एक भिक्षु आया तो उसका पांव कांटों से घिर गया था, अवांतर स्थल से आया था, तो देखा अरे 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 ऐसा क्यों हुआ, तो कहा भगवान आपने चप्पल जूता न पहनने का निर्देश किया है भिक्षुओं के लिए, इसलिए मैंने नहीं पहना। तो कहा कि जो वहाँ के लोग हैं उस स्थान से आने वाले लोग पर्वतीय स्थानों से कांटों से भरे हुए हैं वो ठीक ठाक पदोत्तराण का प्रयोग कर सकते हैं। तो यह दैशिक सामंजस्य था। इसी तरह से जो जातीय सामंजस्य की बात थी तो कहीं पर जो उनकी चर्या आई उसमें नहीं दिखा कि उन्होंने जा करके किसी से शास्त्रार्थ किया हो और हराया हो। एक से एक पंडित आते रहे, अपनी शंकाएं रखते रहे, एक से एक अंगुलीमाल आए और स्वयं ही अनाथ पंडित बन गए। उन्होंने नहीं कहा तुम ऐसा करो वैसा करो, उनकी क्रियाओं का आकलन करके ही हो गए। इसलिए वो सब भी कोई अपनी चर्या से अपनी तमस्या से अपने तपोबल से अपना सक्षम हो जाए व्यक्ति कि लोग स्वयं में उससे प्रभावित हो जाएं, शायद हृदय परिवर्तन गांधी जी का यहीं से था। इसके अतिरिक्त आज के युग में भी दैशिक कालिक वानस्पतिक जगत में हलचल हो रही है, कहीं सागर अपनी सीमा तोड़ रहा है, कहीं जंगल से जानवर बस्ती की ओर भाग रहे हैं, पानी बरसना जहाँ चाहिए वहाँ नहीं बरस रहा है, जहाँ नहीं बरसना चाहिए वहाँ उड़ेल दे रहा है। तो इन सब परिस्थितियों में भोजन पानी खान पान लौकिक आचार ये सब कैसे सधेगा, तो उसके हिसाब से जो दर्शन का आचार पक्ष है, विचार पक्ष तो नहीं बदल सकता लेकिन जो आचार पक्ष है जिसे हम धर्म कहते हैं उसमें सामंजस्य बैठाया जा सकता है। वनस्पतियों आदि के विषय में ये मारबुर्ग हैम्बुर्ग विश्वविद्यालय के प्रोफेसर श्वेथाउजन ने 2-3 वॉल्यूम्स अपने प्रकाशित किए हैं जिस पर वनस्पतियों पर बौद्ध साहित्य में वनस्पतियों पर और वातावरण पर वो हुआ है, जापान से प्रकाशित हुआ था 2-3 वॉल्यूम्स में।
तो ये सब विचार करने की बात है, सारे पौधे सब जगह नहीं लग सकते, एक ही रंग रूप के सभी लोग नहीं हो सकते, एक ही रुचि के सभी लोग नहीं हो सकते, इसलिए इसमें सामंजस्य बैठाने की ज़रूरत है, विरोध करने की ज़रूरत नहीं है। यही चाहते रहे हैं कुलपति जी कि किसी तरह से विज्ञान का और इसके वैज्ञानिक पक्ष का माने धार्मिक संयोजन का एक रूप निकले, इसलिए नए नए हमारे जिज्ञासुओं को, विद्वानों को, सहकर्मियों को प्रोत्साहित करने के लिए वो चाहते थे कि चुनौती भरे आज के विषयों को लेकर के और धर्म का आचरण कैसे हो सके, सामंजस्य कैसे हो सके, ये देखना चाहिए। धन्यवाद आप सभी लोगों को। त्रिदिवसीय संगोष्ठी के छठवां सत्र के अध्यक्ष परमादरणीय प्रोफेसर के एन मिश्रा जी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ, जिन्होंने आपने इस कार्यभार को बहुत ही सुचारू ढंग से संपन्न किया है और आपने इस विचार प्रस्तुत किए हैं। साथ ही हमारे प्रवक्ता, तीनों प्रवक्ताओं को भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, जिन्होंने अपना लेख प्रस्तुत किया है, और हमारे श्रोतागण, उन्होंने बहुत ही गंभीर रूप से उन्होंने श्रवण किया है, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ प्रस्तुत किए हैं। साथ ही हमारे प्रवक्ता, तीनों प्रवक्ताओं को भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, जिन्होंने अपना लेख प्रस्तुत किया है, और हमारे श्रोतागण, उन्होंने बहुत ही गंभीर रूप से उन्होंने श्रवण किया है, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।